जनपद मुरादाबाद के रामपुर रोड रामगंगा पुल के क्षतिग्रस्त होने के कारण पुल की मरम्मत किए जाने के उद्देश्य से पुल को बंद किया गया है, जिसकी वजह से मुरादाबाद से रामपुर, बरेली, लखनऊ सहित इस रोड से जाने वाली रोडवेज बसों सहित निजी वाहनों के आवागमन के लिए रूट डाइवर्जन किया गया है, जिसकी वजह से सैकड़ों की तादाद में 4 पहिया वाहन मुरादाबाद की जामा मस्जिद रामगंगा बरवाला रोड से आवागमन कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुरादाबाद के थाना कटघर, गल शहीद, मुगलपुरा क्षेत्र में जाम की समस्या बढ़ गई है। जाम की समस्या से मुरादाबाद पुलिस को जूझना पड़ रहा है। दूसरी ओर रामपुर रोड रामगंगा पुल के प्रेम मंडल लैंड वाले छोर से यात्रियों को पैदल आना पड़ रहा है। सैकड़ों लोग को प्रतिदिन अपने सरों पर सामान ढोना पड़ रहा है, जिसकी वजह से यात्रियों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। यात्रियों का कहना है कि पुल बनने से पहले रामगंगा पुल के पास वैकल्पिक पुल की व्यवस्था करनी चाहिए थी। फिलहाल इन दिनों यात्रियों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। अब ये आने वाला समय ही बताएगा कि रामगंगा पुल का संचालन दोबारा कब होगा। इसी क्रम में कोहिनूर तिराहे से रामगंगा पुल की ओर जाने वाली सड़क पर बिजली के जर्जर पोल सड़क पर नजर आ रही हैं। किसी भी समय इन पोल से कभी भी कोई वाहन टकरा सकता है, जिसकी वजह से कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। पुल जो है उससे पैदल आ रहा है। क्या समस्या क्यों आ रही है, लोग क्या बता रहे हैं? वहाँ पे ये बताया जा रहा है कि पुल का काम चल रहा है। तो कितना पैदल चलना पड़ा आपको? लगभग डिस्टेंस ऐसे मान लो 1.5 किलोमीटर। ये कहाँ से आ रहे हैं आप? ये बस गाँव में प्लाट हुआ है, मुंबई से आ रहे हैं। तो क्या समस्या आ रही है आपको? ये कुछ काम चल रहा है। तो
तो आप पैदल आए उधर से?